Hi everyone, in Anthropology lecture series for paper 2, today we are going to discuss topic 1.2 part 1. So let's begin. See, if you will see the syllabus of this particular topic, 1.2 ko agar aap dekhenge, to mainly iske andar aapko 3 species ke baare mein padhna hai, which is Dramapithecus, Shivapithecus and Narmada Man. To aaj ke is lecture ke andar hum Dramapithecus ko discuss karenge, but since this is going to be the first part of your topic 1.2, so iske andar hi hum aaj introductory part ke andar Shivalik aur Narmada Basin ke baare mein bhi discuss karenge. See, the very easy thing to do to know ki how to study a particular topic is to go through the previous year questions. Agar aap previous year questions dekhenge of this particular topic 1.2, to you can find ki bahut hi simpler questions puche gaye in terms of question, if you have to say. Bahut hi simple questions hai, like aapko Dramapithecus ya aur bhi jo dusre species hai, unke anatomical features ke baare mein pooch liya gaya hai. Aur kai baari questions aisa bhi aaya hai ki aapko Shivalik ke importance ke baare mein batana hai. Of course, with reference to the anthropological perspective. Then, Narmada Basin ke importance ke baare mein batana hai. To, aaj ke is lecture ke andar hum inki importance, Shivalik and Narmada, aur Dramapithecus ki details, aur isse related kya controversies hai, uske baare mein padhenge. Aur jo part 2 hoga, uske andar hum Shivapithecus and Narmada Man ke baare mein padhenge. Okay? Aur one more important thing, see, this topic is not new for you. The species may be new, but the topic is not new. Because already aapne 1.6, jo ki paper 1 ka part hai, iske bhi alag alag sub parts mein banaye gaye hai. I guess part 4 tak aapko mil jayega, ya usse zyada, I don't remember exactly. But aap in sare parts ko pehle ek baar cover kar le, then come to this topic. Kyunki jo basics hai, wo main aaj ke is lecture mein discuss nahi karne wali hu, because basics already bahut exhaustive way mein cover ho chuka hai. So today, we'll focus ourselves to the part of the syllabus which is mentioned in your paper 2. Now to begin with, sabse pehle hum thode background ke baare mein baat kar lete hain. So as we have already studied during our previous lectures, human settlement tha, jo pehla human settlement tha, wo lagbhag aapke Paleolithic se shuru ho gaya tha, right? So since hum paper 2 ki baat kar rahe hain, aur paper 2 mein mostly aapko Indian subcontinent ke in and around cheeze padhni hai. So Indian subcontinent is basically aap South Asia ke region ko maan sakte hain. South Asia jab aap baat karte hain, to this is a political map of South Asia. To hum is jagah ki baat kar rahe hain, aur agar aap is jagah ki baat kare ki yahan pe pehli human settlement kab aayi, so that came around 30,000 years ago. So somewhat we are talking about the lower Paleolithic time. Right, because हम सबने paper 1 के अंदर भी पढ़ रखा है कि आपके जो भी first human settlements थे, first humans थे, वो कहीं ना कहीं Africa में पाए गए थे और उस जगह से अलग-अलग जगहों पे उन्होंने travel किया and they have been to different places, right? So Indian subcontinent में 30,000 years ago, that you need to remember. और दूसरी बात है जब आपका जो farming और pastoralism ये सारी चीजें कब शुरू हुई, that was around 7000 BC. और इसके बाद से आपको जो population growth है वो अच्छा खासा देखने को मिलता है. उसके पहले population growth बहुत slow थी, because जो food थे वो limited थे. और जब फार्मिंग एक बार को शुरू हो गई तो धीरे धीरे सेटलमेंट भी बढ़ी, और सेटलमेंट बढ़ी तो इसी तरीके से लाइफ भी फ्लोरिश करी फ्रॉम लाइक द मेजर वन टू अ बेटर वन. ठीक है, इसी तरह से आपका इवोल्यूशन या ट्रांजिशन जो भी आप बोले वो हुआ. और अलग अलग जो भी आपकी सिविलाइजेशंस हैं, इफ टॉकिंग अबाउट द इंडियन सब कॉन्टिनेंट, तो इंडियन सिविलाइजेशन हो या इजिप्शियन मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन हो, इन्होंने भी अलग अलग टाइम पे फ्लोरिश करना शुरू किया. हमने देखा है कि जब इंडस वैली सिविलाइजेशन इज कंसीडर्ड समटाइम्स अराउंड 5000 ईयर्स अगो वो फ्लोरिश कर रही थी, यानी कि 5000 साल पुराने तो वो है ही है. उसी तरह से आपके इजिप्शियन मेसोपोटामियन ये सारे भी है. तो ये जो सिविलाइजेशन फ्लोरिश कर रही थी एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम, दे अल्टीमेटली आर काइंड ऑफ एन evolved version of the earlier settlement. Jo earlier settlements thi kahin na kahin, jo humne Neolithic ke andar padha tha. So basically this is what like we have already studied. I am just telling you to rephrase it ki humne ye cheeze jo hai already cover ki hui hain, aur wahi cheez aapko yahan pe bhi dekhni hai. Aur jo hum timeline ke bare mein baat kar rahe the ki 30,000 years ago, so aap wo dekh sakte hain, wo aapko yahin pe milega Paleolithic ke andar hi. ठीक है, तो पेलियोलिथिक का ही पाथ कहीं ना कहीं ह्यूमन सेटलमेंट में आ जाएगा, और ये जब नियोलिथिक है एंड दिस इज लाइक गोइंग हेड फर्दर. और ये अलग अलग स्पीसीज हैं जो हमने अब तक पेपर 1 के अंदर देखे थे,
ऑल्दो हमने सारे स्पीसीज को अभी डिस्कस नहीं किया है इन डिटेल, मोस्टली हम ऑस्ट्रेलोपिथेकस तक लिमिट रखा था अपने आप को, लेकिन ऑस्ट्रेलोपिथेकस के अलावा भी और भी बहुत सारे स्पीसीज है दैट यू कैन सी इज लोकेटेड टू डिफरेंट पार्ट्स ऑफ रीजन. और ये जो सिवापिथेकस है, हमें आने वाले लेक्चर्स के अंदर इन पे फोकस करना है. और ड्रायोपिथेकस है, ड्रायोपिथेकस ऑल्दो आपको डायरेक्टली कुछ पढ़ना नहीं है, बट ड्रायोपिथेकस भी आप आगे चल के देखेंगे वो समवॉट लाइक द प्रीकर्सर टू द सिवापिथेकस एंड ड्रामापिथेकस. और नर्मदा मैन जो है वो आपको यहाँ इंडिया में ही देखे जाएंगे. और बाकी के जो ये जितने भी स्पीसीज है, अगर आप उन पर्टिकुलर कंट्रीज़ की सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन कर रहे होते तो शायद आप उनके बारे में डिटेल में पढ़ते. सो नाउ आई होप लाइक द थिंग्स आर क्लियर कि वाई वी आर स्टडिंग सिवापिथेकस एंड नॉट दी गिगेंटोपिथेकस और दी एनी ऑफ दी अदर स्पीसीज. ऑलराइट, क्योंकि ये आपके रीजन से बिलोंग करता है. नाउ अब शिवालिक रीजन के बारे में बात करते हैं, बिकॉज एज आई टोल्ड यू जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं मोस्टली या तो वो डायरेक्टली आपके रामापिथेकस सिवापिथेकस नर्मदा मैन से होते हैं, या तो इम्पॉर्टेंस ऑफ दीज टू रीजन्स जो कि आपकी शिवालिक और नर्मदा से है. तो इन रीजन के क्या इम्पॉर्टेंस है, तो अब इम्पॉर्टेंस अगर आप लिखना चाह रहे हो तो द बेस्ट वे टू राइट डाउन सच एन आंसर इज टू डिस्कस अबाउट द ज्योग्राफिकल एक्सटेंट. तो अगर आप यहाँ पे शिवालिक हिल्स की बात करें तो इसकी ज्योग्राफिकल एक्सटेंट आपको कहाँ देखने को मिलेगी, फ्रॉम द नॉर्थ ईस्ट पाकिस्तान थ्रू द नॉर्दर्न इंडिया टू द साउथ वेस्ट नेपाल. सो वी आर टॉकिंग अबाउट दिस पर्टिकुलर रीजन दैट यू कैन सी इज हाईलाइटेड इन येलो. तो ये पूरा का पूरा आपका शिवालिक रेंज है, और ये जो शिवालिक रेंज है ये काफ़ी एक रिच फॉसिल बेड भी माना जाता है, और यहाँ से बहुत सारे अदर फॉसिल्स भी पाए गए हैं ऑफ द एक्सटिंक्ट प्रिमेट्स एंड एप्स. सो दिस रीजन हैज़ इट्स ओन इम्पॉर्टेंस. एक एक करके हम एनी इम्पॉर्टेंस को देख लेते हैं सो दैट इट बिकम्स ईजियर फॉर यू टू राइट ड्यूरिंग द एग्जामिनेशन. सो बेसिकली ये जो पूरा का पूरा रीजन है, यहाँ पे काफ़ी सारे एक्सप्लोरेशन एक्सकवेशन किए गए हैं ड्यूरिंग द अर्ली पार्ट ऑफ 19th सेंचुरी, और उस टाइम से लेके अब तक देयर वर लॉट्स ऑफ फॉसिल्स दैट इज बीइंग फाउंड अक्रॉस दिस रीजन. और इसके हिसाब से जो आपका पीरियड था ऑफ द मायोसीन इपोच की जब आप बात करते हैं, विच इज़ हियर एज यू कैन सी, जो आपके टर्शरी पीरियड का पाथ है. रिमेंबर हमने टर्शरी क्वार्टनरी ये सारे पीरियड्स को पेपर वन में डिस्कस कर रखा है, तो अगर आपने वो लेक्चर्स नहीं देखे तो पहले आप उसको देख ले, बिकॉज दोज आर लाइक फ्यू बेसिक थिंग्स डिस्कस्ड ओवर देयर. ठीक है, तो ये जो आपका मायोसीन इपोच है, इस मायोसीन इपोच के टाइम पर ही कहीं ना कहीं आपकी हिमालय की अपलिफ्टमेंट शुरू हुई थी. आपने ज्योग्राफी के अंदर पढ़ा होगा हाउ द अर्थ वाज नॉट सेम सिंस एजेस, इट हैज़ डेवलप्ड सो फार, राइट. और इस एज इस इपोच के दौरान जो अपलिफ्टमेंट हुई थी, इसके वजह से काफ़ी सारा इरोजन हुआ था, और इरोजन होगा तो कहीं ना कहीं डिपोजिशन भी होगा. ये आपने ज्योग्राफी में पढ़ा ही होगा कि यहाँ पे पहले इरोजन होता है, फिर कहीं ना कहीं वो ट्रैवल करता है, फिर डिपोजिशन होता है. ये पूरा का पूरा एक फिनोमेना है, राइट, जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस के अंदर जो आप पढ़ते हो. देन अब इस डिपोजिशन की वजह से काफ़ी सारे फ्लड प्लेन्स बने थे, रिवर बेड्स बने थे, एंड दैट अल्टीमेटली हेल्प इन फ्लोरिशिंग लाइफ, राइट. क्योंकि उसके बाद से जो आपका प्लियोसीन है एंड देन प्लियोस्टोसीन, और जब प्लियोस्टोसीन में आप आते हैं तो प्लियोस्टोसीन में ही आपको स्टोन एजेस की शुरुआत देखने को मिलती है. देन होलोसीन में आपको आप पूरा का पूरा मेसोलिथिक नियोलिथिक प्रेजेंट डे वो सारी चीज़ें मिलती हैं. तो दिस वॉज अ ट्रांजिशन, राइट. चीज़ें बदल रही थी. क्यों बदल रही थी? बिकॉज पृथ्वी बदल रही थी, द नेचर वॉज इन टू सम डिफरेंट ट्रांजिशन. सो जो सेडिमेंट्स है इस रीजन के, शिवालिक रेंज के, दे आर एजिंग फ्रॉम 22 million ईयर ओल्ड to less than 1 million year old and provide a remarkably complete fossil record by which to document the evolutionary history of the mammals in the region. Yani ki because of much of development, aapko yahan se alag alag time ke frame ke bahut sare fossils milte hain, aur unhi fossil ki help se aap bahut sari cheezon ka pata laga sakte ho ki us time ki situations kaisi thi, who was there like at that point of time, लाइफ स्टाइल्स किस टाइप की थी, डिपेंडिंग अपॉन कि आपको क्या क्या फॉसिल्स मिले हैं. फॉसिल्स में कभी आपको जॉज मिल जाते हैं, कभी टीथ मिल जाते हैं, कभी स्कल्स मिलते हैं, उसके ऊपर बहुत सारी स्टडीज़ होती हैं. और यहाँ पे जो अलग अलग फॉसिल्स पाए गए थे, यू हैव टू लिस्ट डाउन फ्यू नेम्स कि किस किस टाइप के फॉसिल्स पाए गए थे. तो आपको यहाँ पे होमिनॉइड्स के फॉसिल्स मिले थे, आपको स्ट्रेप्सिडीन्स के फॉसिल्स मिले थे, देन आपके जो ओल्ड वर्ल्ड मंकीज़ हैं उनके भी फॉसिल्स आपको मिले थे. और अगर आपको ये होमिनॉइड्स क्या हैं,
देन आपके ये स्टेप्सराइंस क्या है, वहीं आपके ओल्ड वर्ल्ड मंकीज क्या है. तो हमने ये सारी टैक्सोनॉमी में डिस्कस किया था. एज यू कैन सी ये अलग अलग डिविजन्स होते हैं, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिली थी, मतलब पाई गई थी एज अ फॉसिल इन द शिवालिक रेंज. ठीक है, और जो फॉसिल्स हमें अभी फोकस करना है, जिस पे आपका मेन फोकस होना चाहिए टू स्टडी विद रिस्पेक्ट टू द शिवालिक हिल्स इज रामापिथेकस एंड द शिवापिथेकस. तो जो दो स्पीसीज आपके मेंशन है सिलेबस में, रामापिथेकस एंड शिवापिथेकस, दे आर फ्रॉम द शिवालिक रीजन. और जो तीसरा स्पीसीज है विच इज़ योर नर्मदा मैन, एज द नेम सजेस्ट इट्सेल्फ, ये आपको नर्मदा बेसिन में देखने को मिलेगा. ठीक है, मतलब मिला था, नॉट मिलेगा अभी, बट मिला था. और दूसरा इंपॉर्टेंस आपका शिवालिक रीजन का इसलिए भी हो जाता है, जो हमने जब हम अपनी लोअर पैलियोलिथिक के लेक्चर में डिस्कस कर रहे थे, कि जो आपकी सोलोनियन कल्चर है वो भी इसी शिवालिक रेंज को ही बिलोंग करती है. सो दैट मीन्स जब आप आंसर राइटिंग कर रहे हो तो डोंट जस्ट स्टिक कि अच्छा शिवालिक रीजन तो आपको स्पेसिफिकली सिलेबस के 1.2 में मेंशन है, तो अगर उसी के कंटेक्स्ट में कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा तभी आपको उसके अंदर ये सोनीनियन कल्चर या लोअर पैलियोलिथिक के बारे में मेंशन करना है, ऐसा बिल्कुल नहीं. यू हैव टू इंटरलिंक. ठीक है, और ये चीज़ें तो हमने ऑलरेडी उसके अंदर डिस्कस की हुई थी व्हेन वी डिस्कस द लोअर पैलियोलिथिक. दूसरा आपकी नर्मदा बेसिन, नर्मदा बेसिन की इंपॉर्टेंस क्या है? सो अगेन यू विल स्टार्ट विद द ज्योग्राफिकल लोकेशंस. सो ज्योग्राफिकल लोकेशंस क्या क्या है? सो मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़, इन सभी स्टेट्स को टच करती है नर्मदा बेसिन. और नर्मदा बेसिन आपके माइकाल रेंज, जो समथिंग लाइक आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, यहाँ से शुरू होती है, इसका एक्सटेंड यहाँ तक होता है. और नर्मदा बेसिन आपकी विंध्या और सतपुड़ा जो हिल्स हैं उनके बीच में आपको ये नर्मदा रिवर बहती हुई दिखेगी. दिस इज़ व्हाट वी हैव ऑलरेडी स्टडीड ड्यूरिंग द ज्योग्राफी. आप देख रहे होंगे कि एंथ्रोपोलॉजी में भी कई बार आपको ज्योग्राफी के नॉलेज का बहुत ज़्यादा यूज़ करना पड़ता है. ठीक है, तो ये तो एक सिंपल सी इन्फॉर्मेशन है दैट आई एज्यूम कि आपको पहले से ही पता होगी. और दूसरी चीज़, आप इसके इंपॉर्टेंस के अंदर आप क्या क्या चीज़ें लिख सकते हैं? तो सबसे पहली चीज़ तो ये है, अगर आपने अगेन अपने इन्वायरमेंट के टॉपिक्स के अंदर ये ज़रूर पढ़ा होगा कि जो आपकी पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व है, पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व इज़ इट्सेल्फ वेरी यूनिक बिकॉज ये आपको एक डिवाइड क्रिएट करती है फ्रॉम द साउथ इंडिया टू द नॉर्थ इंडिया. कैसे? जो वेजिटेशन आपको साउथ इंडिया में देखने को मिलेंगी वो इस टाइम तक आके ब्रेक हो जाती है और फिर यहाँ पे आपको गैंगेटिक प्लेन वाला जो वेजिटेशन है वो शुरू हो जाता है. तो इसकी वजह से भी जो आपके फ्लोरा फौना है उसमें भी बहुत डिफरेंसेस देखने को मिलता है. सो दैट इज़ व्हाई इट इज़ समटाइम्स रेफर टू एज द ज्योग्राफिकल ट्रांजिशन फ्रॉम द सदर्न पार्ट टू द नॉर्दर्न पार्ट. तो ये तो एक इसका इंपॉर्टेंस है ही है, इकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव से, एनवायरमेंटल पर्सपेक्टिव से. दूसरा, यहाँ पे बहुत ज़्यादा आपको आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस देखने को मिले हैं, फॉसिल रिमेन्स आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा मिले हैं. स्पेशली जो लोअर पेलियोलिथिक पीरियड है उस टाइम के भी आपको यहाँ पे बहुत सारे अवशेष देखने को मिले थे ड्यूरिंग द एक्सकेवेशन, बिकॉज वी हैव स्टडीड कि नर्मदा कल्चर भी था एक, हमने लोअर पेलियोलिथिक जब पढ़ा था उसके अंदर हमने नर्मदा कल्चर को भी डिस्कस किया था, राइट? सो सिग्निफिकेंसेस के अंदर आप ये सारी चीज़ें मैंशन कर सकते हैं. और इसके अलावा जो नर्मदा मैन है, जिसको हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, वो यहीं पे पाई गई थी, तो दैट इज़ व्हाई इट बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट. दूसरा, जो भीमबेट का लोकेशन है जिसके अंदर आपको लोअर पेलियोलिथिक से लेके मेजोलिथिक एज तक के एविडेंसेस देखने को मिलते हैं, वो भी आपकी नर्मदा बेसिन रीजन में ही लाई करती है. वहीं आदमगढ़ भी एक बहुत इंपॉर्टेंट साइट है लोअर पेलियोलिथिक का, ये भी इसी रीजन में पाया जाता है. तो दीज ऑल मेक्स अप अ वेरी गुड कंटेंट फॉर यू टू राइट डाउन अबाउट द इम्पोर्टेंस ऑफ नर्मदा बेसिन. ठीक है, सो आई होप इसमें भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है. तो अब हम रामापिथेकस के बारे में डिस्कस करेंगे. लिसन टू मी वेरी केयरफुली. जब आप रामापिथेकस की बात करते हैं तो एक चीज़ अभी आपको ध्यान में रखनी है, दैट रामापिथेकस की जो क्लासिफिकेशन है या इनकी फाइलोजेनेटिक पोजीशन है उसको लेके काफ़ी कॉन्ट्रोवर्सीज रही हैं. दैट मीन्स इट्स नॉट वेरी क्लियर, इवन सम पीपल हैव अ डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू दैट वेदर द रामापिथेकस आर फ्रॉम एप्स और दे आर द एंसेस्टर ऑफ द ह्यूमन बींग, यानी कि होमो इरेक्टस कैटेगरी के हैं वो या आपके एप के कैटेगरी के हैं, इसको लेके कॉन्ट्रोवर्सीज हैं. बट कुछ हद तक वो कॉन्ट्रोवर्सी सबसाइड भी हो गई है, बट आपको ये याद रखना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आगे के लेक्चर के लाइक पार्ट्स में हम उसको डिस्कस भी करेंगे
और जब आप अभी बात करते हो व्हेन यू हैव टू राइट डाउन अबाउट द इंट्रोडक्शन ऑफ द रैमापेथिकस, तो दे यू हैव टू मेंशन कि ये जो रैमापेथिकस थे दे आर हैविंग सम ट्रेट्स ऑफ द होमिनिड्स. ठीक है, अब ये होमिनिड्स किसको कहते हैं, तो उसके लिए आई हैव इंक्लूडेड दिस चार्ट फॉर यू जहाँ पे आप देख सकते हैं कि होमिनॉइड, होमिनिड और होमिनिन में क्या डिफरेंसेस होता है, बिकॉज आई हैव सीन पीपल गेटिंग कन्फ्यूज इन टू इट. तो जब आप होमिनिड की बात करते हैं तो होमिनिड या तो ह्यूमन बींग्स होंगे या कोई रीसेंट एंसेस्टर्स एंड ग्रेट एप, ये सारे ही आपके होमिनिड कैटेगरी के अंदर आ जाएंगे. और जो क्लासिफिकेशन है वो सारी क्लासिफिकेशन हमने ऑलरेडी 1.6 में पढ़ी हुई है, इसलिए मैं उस क्लासिफिकेशन के अंदर नहीं जा रही हूँ अभी. आई जस्ट वॉन्टेड टू टेल यू कि आप होमिनिड से कन्फ्यूज ना करें कि ये ह्यूमन बींग को बिलोंग करते हैं. होमिनिड ह्यूमन बींग्स के भी हो सकते हैं या ग्रेट एप के कैटेगरीज के भी हो सकते हैं. ठीक है, तो ये रैमापेथिकस के अंदर होमिनिड की कैरेक्टरिस्टिक्स पाई गई थी, दैट इज़ वाई इट वॉज नॉट वेरी क्लियर टू फाइंड आउट कि ये क्या है. ऑल्दो उसके अपने कुछ लिमिटेशंस भी थे, वो हम देख लेंगे कि इनके क्या फॉसिल पाए गए थे उसके बेसिस पे क्या चीज़ें पता लगाई गई. और दूसरी चीज़ ये है कि जो रैमापेथिकस है ये जो एक्सकेवेशन के बाद फाइंडिंग्स थी उससे ये पता चला दैट दे यूज टू एग्जिस्ट ड्यूरिंग द मायोसीन इपोच. और मायोसीन इपोच कहाँ है, मायोसीन इपोच इज ओवर हियर. और ये कौन से पीरियड में एग्जिस्ट करता था, टर्शरी पीरियड के अंदर. और हमने क्या देखा है, जो आपके फर्स्ट ह्यूमन बींग्स जनरली आप इंडियन कंटेक्स्ट में बात करें तो वो कब पाए जाते हैं, ड्यूरिंग द प्लियोस्टोसीन, आपके पैलियोलिथिक के टाइम पे. तो ये तो उसके काफ़ी पहले की बात कर रहे हैं. सो देर इज़ अगेन अ कॉन्ट्रडिक्शन कि यहाँ पे फिर ह्यूमन बींग्स के एंसेस्टर्स कैसे हो सकते हैं इफ़ इट इज़ अ मायोसीन इपोच का फॉसिल. ठीक है, तो ये एक बात हो गई. तो वो आपको मेंशन करना है कि फॉसिल्स कब पाए गए थे और किस टाइम के थे. और बहुत सारे रैमापेथिकस के फॉसिल्स पाए गए हैं इन डिफरेंट रीजंस ऑफ द वर्ल्ड, ना ही इंडियन सब कॉन्टिनेंट में बल्कि इंडिया के अलावा भी और बहुत जगह पे इनके स्पीसीमेंस डिस्कवर किए गए हैं. सो अगर आप बात करें इंडिया में इनके स्पीसीज, इस स्पीसीज की जो फॉसिल्स थी वो कहाँ डिस्कवर की गई थी, हमने पहले ही पढ़ रखा है, शिवालिक हिल्स के अंदर. शिवालिक हिल्स में आपको रैमापेथिकस के फॉसिल्स मिले थे. और जो अलग इंपॉर्टेंट फॉसिल्स की मैं बात कर रही थी उनमें से एक है जो कि केनिया में मिला था, फोर्ट टैगनन केनिया में. ऑल्दो आपको केनिया में या इससे अलग अलग जगहों पर जहाँ मिलती है उनके फॉसिल्स को याद रखने की जरूरत नहीं है, बट आई विल जस्ट शो यू इन द नेक्स्ट स्लाइड फॉर यू टू हैव अ बेटर अंडरस्टैंडिंग. एंड दिस इज बेसिकली द ट्रांजिशन. जब आप देखते हैं कि कैसे ट्रांजिशन होने के बाद मायोसीन में आपको ड्रायोपेथिकस आए, फिर शिवापेथिकस. अब ये शिवापेथिकस क्यों लिखा है, रैमापेथिकस भी क्यों नहीं लिखा है यहाँ पे, इसका आंसर आपको आने वाली स्लाइड्स में मिल जाएगा कि अल्टीमेटली रैमापेथिकस को लेके क्या कंसेंसस बना था. सो आई जस्ट टेल यू इन ब्रीफ ओवर हियर कि रैमापेथिकस को लेके कंसेंसस ये बना था दैट दे आर द फीमेल वर्जन ऑफ द शिवापेथिकस. सो इस वजह से आप शिवापेथिकस की बात करो, रैमापेथिकस की बात करो, सो यू आर मोस्टली काइंड ऑफ एंड रेफरिंग टू देम अल्टरनेटिवली ऑल्सो. ठीक है, और मायोसीन के अंदर अगर आप देखेंगे तो होमिनॉइड रेडिएशंस भी हुआ. रिमेंबर हमने अडैप्टिव रेडिएशंस पढ़ा था, अडैप्टिव रेडिएशंस के अंदर जो हमने गैलेपागोस फिंचेस के एग्जाम्पल को देखा हुआ था उनमें हमने देखा था उनकी बीक्स किस तरीके से अलग अलग चीज को अडैप्ट करने की वजह से एक अलग फॉर्म ले लेती है ऑफ द गैलेपागोस. ठीक है, उसी तरीके से आपकी होमिनॉइड रेडिएशंस हो या प्रिमेट रेडिएशंस हो, इनमें भी यही होता है, दे टेक डिफरेंट फॉर्म्स. तो दिस इज जस्ट टू शो यू कि ये टाइम पीरियड कहाँ हुआ था और कैसे हुआ था. नाउ टॉकिंग अबाउट द डिस्कवरी एंड डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रैमापेथिकस, तो आपके लिए डिस्कवरी इंडियन सब कॉन्टिनेंट में जानना बहुत इंपॉर्टेंट है. डिस्ट्रीब्यूशन रैमापेथिकस का कहाँ कहाँ पे है, आई हैव इंक्लूडेड फॉर दैट दैट फॉर यू, बट आपको डिस्ट्रीब्यूशन उतना याद रखने की जरूरत नहीं है टू द अदर रीजन. अगर आप इंडिया तक का भी याद रख लें दैट इज़ वेल एंड गुड. अगर आप इंडियन कंटेक्स में बात करें तो ये पूरा का पूरा जो आप यहाँ पे देख रहे हैं दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू. तो इंडिया में रैमापेथिकस फॉसिल किसने डिस्कवर किया था, इट वॉज डिस्कवर्ड बाई जी ई लियोइस. और इन्होंने कब डिस्कवरी की थी, 1932 में. कहाँ की थी, शिवालिक हिल्स में. इतना तो पॉइंट क्लियर है, ये बहुत आसान है. अब ये फॉसिल जो डिस्कवर की गई थी क्या एक पूरा का पूरा स्केलेटन मिला था, नो नॉट एट ऑल. आपको अपर जॉज मिला था, और अपर जॉ मिला था उसके बेसिस पे उन्होंने नाम क्या रखा था इस फॉसिल का, रैमापेथिकस ब्रिवोस्ट्रिस. अब ये रैमापेथिकस ब्रिवोस्ट्रिस नाम रखने का क्या रीज़न था, तो इन्होंने जो राम हु इज़ अ माइथोलॉजिकल किंग उनके बेसिस पे ये नाम रख दिया था, अच्छा लगा उन्होंने रख दिया. आप देखेंगे शिवापेथिकस इज अगेन बिलोंग्स टू द हिंदू गॉड,
उनके बेसिस पे रखा गया था। और दूसरी एक इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये जो फॉसिल डिस्कवर किया गया था इट वॉज शॉर्ट स्नाउट। अब ये शॉर्ट स्नाउट क्या होता है, जैसे आप ये स्नाउट इज दिस थिंग, जो आप माउथ का आगे वाला पोर्शन होता है उसको कहते हैं। तो ये जो फॉसिल डिस्कवर किया गया था, चूँकि ये एक अपर जॉ था और उसको फर्दर स्टडी के बाद पाया गया कि ये जो भी स्पीसीज थी वो शॉर्ट स्नाउटेड थी। आगे हम इनके एनाटॉमिकल फीचर्स भी डिस्कस करेंगे, बट दिस इज जस्ट फॉर द ओवरव्यू। नाउ अगली जो रामापिथेकस फॉसिल थी वो कहाँ पे डिस्कवर की गई थी, ये 1932 में डिस्कवर की थी बाय जी ई लुइस। उसी तरीके से आपके अगली फॉसिल जो थी वो 1961 में डिस्कवर की गई थी फ्रॉम द फोर्ट टेरन इन केन्या, और ये किसने डिस्कवर की थी, एल एस बी ली की, ठीक है। और यहाँ पे उनको मिले थे बोथ साइड्स ऑफ अपर जॉस, यहाँ पे भी जॉ ही मिला था और जो इंडिया में पाई गई थी वो भी जॉ ही थी। और इनके बेसिस पे इन्होंने नाम क्या रखा, केन्यापिथेकस विकरी। अब केन्यापिथेकस विकरी क्यों रखा, क्योंकि जिनके फार्म पे ये फॉसिल डिस्कवर की गई थी बेसिकली उनका नाम फ्रेड विकर था उसके बेसिस पे। खैर वो एक बिहाइंड स्टोरी है, उसमें हमें जाने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा भी और भी बहुत सारे फॉसिल्स डिस्कवर किए गए ऑफ द रामापिथेकस दैट यू कैन सी एट डिफरेंट प्लेसेस। एंड एज आई टोल्ड यू, अगर आप इसको याद रखना चाहे वेल एंड गुड, नहीं भी याद रखना चाहे यू कैन कम्प्लीटली लीव इट। और इसी का समराइजेशन यहाँ पे किया हुआ है कि कौन सी साइट पे किस ईयर में किसने कौन सी स्पीसीज डिस्कवर करी थी, मतलब स्पीसीज के कौन से जेनस को डिस्कवर किया था अलग अलग, तो वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। यू कैन डेफिनेटली रिमेंबर इट फॉर योर ओन सेक। देन कम्स योर एनाटॉमिकल कैरेक्टरिस्टिक्स, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आपको एज इट इज लिखना होता है। सो इसके अंदर इंसीजर एंड केनाइन की आप बात करें, बिकॉज सिंस इट इज़ अ जॉ फॉसिल, मतलब फॉसिल रिमेन जो पाई गई थी दैट वॉज अ जॉ बोन, तो उसके केस में आपको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन पूरे बॉडी पार्ट से रिलेटेड तो नहीं मिल सकती है। इसीलिए इंसीजर एंड केनाइन की अगर आप बात करें तो इंसीजर एंड केनाइंस जो मिले थे और उसके बेसिस पे जो चीज़ें पता लगाई गई थी दैट हैज़ डिफरेंट व्यू पॉइंट्स। वो व्यू पॉइंट्स कैसे, जब डिस्कवरी हुई एंड टिल 1977, जब और भी ज़्यादा रिसर्च वगैरह नहीं हुए थे, टिल दैट पॉइंट ऑफ टाइम जो रिमेन्स मिले थे वो एकदम परफेक्ट शेप में भी नहीं थे, तो उनको जब स्टडी किया गया तो दे फिगर्ड इट आउट, तो इट माइट बी लुक समथिंग लाइक दिस। लेकिन जब बाद में और भी रिसर्च उसके ऊपर हुए, देन दे आर एबल टू ड्रॉ अ मच बेटर और रियलिस्टिक पिक्चर विच इज़ दिस। सो अगर आप इन दोनों को कंपेयर करके देखेंगे तो ये जो पहले वाला रामापिथेकस का जो भी इमेजिनेशन था वो काफ़ी हद तक आपको मैन के जॉ से मिलता जुलता लगता, कैन यू सी इट मैचेस विद दिस। बट जो 1977 के बाद निकल के आया वो काफ़ी हद तक आपके एप चिंपैंजी जो भी बोल सकते हैं ग्रेट एप से मैच करता था। अब ये फीचर्स क्या क्या थे हम वो देख लेते हैं। आपके जो इंसीजर और केनाइंस थे दे आर इंसर्टेड वर्टिकली एंड नॉट इन अ स्लाइट प्रोकम्बेंट पोजिशन एज इन एप। आई विल शो यू हाउ। अगर आप इस वाले पिक्चर को कंपेयर करेंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे कि ये जो केनाइंस है, केनाइन टीथ है, ये केनाइन टीथ उतने ज़्यादा आपके स्लांटेड नहीं है, दे आर काइंड ऑफ एन इंसर्टेड वर्टिकली। वहीं जब आप एप को कंपेयर करेंगे तो दे आर वेरी मच स्लांटेड, कैन यू सी। तो इनकी जो केनाइन की पोजीशन है वो स्लांटेड नहीं थी, वर्टिकली इंसर्टेड थी, दैट इज़ वेरी क्लियर फ्रॉम दिस पिक्चर। दूसरा है आपकी जो डायस्टेमा है, यानी कि जो स्पेस होता है दांतों के बीच में, वो बहुत ज़्यादा आपको नहीं देखने को मिलेगा इनमें, वहीं आपको एप्स में देखने को मिलेगा, ठीक है। और जो डेंटल आर्केड है वो काफ़ी राउंडेड टाइप की है, एज यू कैन सी, ये कुछ राउंडेड बोल लीजिए, यू बोल लीजिए, और सॉरी राउंडेड ही मोस्टली होगी। और ये वाली जो है आपके एप्स की, ये मोस्टली बिल्कुल यू शेप में स्ट्रेट में रहती थी। और मैन का जो है, मैन का भी आप देखेंगे तो ये आर्केड थोड़ा राउंडेड कर्वी होता है। तो इन्हीं कारणों की वजह से जो आपका रामापिथेकस का फॉसिल था, जॉ फॉसिल, उसको मोस्टली ह्यूमन से रिलेट किया जाने लगा। लेकिन जब पूरी पिक्चर सामने आई तो कुछ और ही निकला। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। दूसरी है आपकी प्री मोलर और मोलर्स, ये किस टाइप के थे उसके बारे में आपको कुछ चीज़ें मेंशन करनी होंगी। तो जो आपकी एनिमल थी ऑफ द प्री मोलर और मोलर, ये काफ़ी फ्लैटेंड और थिक थी, तो दैट शोज कि वो बहुत ज़्यादा हार्ड फूड कंज्यूम करते होंगे। ऑफकोर्स उस टाइम तक तो फायर और इन सब चीज़ों की डिस्कवरी भी नहीं हुई थी, दे मस्ट बी डिपेंडेंट अपॉन
जो आपके फल फ्रूट्स होते हैं उनके ऊपर डिपेंडेंट होंगे, और स्टोन टूल्स का भी बहुत ज़्यादा हमें पता नहीं है, तो वी डू नॉट नो कि वो वाइल्ड एनिमल्स को मारते थे या नहीं, मतलब देर इज़ नो सच नॉलेज. तो वॉट यू कैन एज्यूम इज़ कि वो हार्ड फूड स्टफ लेते थे एंड उसके वजह से दे हैव थिक एनिमल, क्योंकि अगर वो थिक एनिमल नहीं होगी, काफ़ी थिन होगी, तो वो बहुत जल्दी इरोड हो जाएगा और दांत टूट जाएंगे एंड फिर दे हैव टू अल्टीमेटली डाई आउट ऑफ स्टारवेशन, राइट. और जो आपके मोलर्स हैं दे पॉजेस दी वाई फाइव कस्प पैटर्न. अब ये क्या होता है, आप अपने दांतों में भी देखेंगे तो यू विल सी सम रफ पैचेस, ये बिल्कुल प्लेन नहीं होते, फ्लैट नहीं होते हैं, इसमें कस्प्स होते हैं. और ये कस्प्स आपके प्री मोलर, मोलर, कैनाइन, हर में अलग अलग तरीके के होते हैं. मोलर्स, प्री मोलर्स में आपको नंबर ऑफ कस्प्स ज़्यादा देखने को मिलेंगे बिकॉज दे हेल्प्स यू इन च्यूइंग, और आपको ग्राइंडिंग जो फूड की होती है उसके लिए वो काफ़ी मदद करते हैं, हेल्प करते हैं. तो दिस वॉज देयर कस्प कि उनमें 5 कस्प आपको देखने को मिलेंगे. और जो आपका थर्ड मोलर है वो फर्स्ट और सेकेंड मोलर से छोटा था साइज में. अगेन दिस इज़ अ पॉइंट जो आपको याद करना पड़ेगा, इसके पीछे कोई रैशनैलिटी या कुछ भी नहीं है बोलने के लिए, ये ऐसा था मतलब था, तो आपको ये चीज़ें याद रखनी है, ठीक है. और जो आपकी रेशियो है ऑफ द साइज ऑफ द फ्रंट टीथ एंड दोज ऑफ द चिक टीथ, यानी कि इंसीजर कैनाइन और प्री मोलर मोलर का जो रेशियो है वो ऑलमोस्ट सेम था. ह्यूमन बींग में भी अगर आप ये रेशियो देखेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं देखने को मिलेगा. एंड अगेन दीज वर द रीजन्स कि जो शुरू में कन्फ्यूजन क्रिएट हुआ कि रामापेथिकस कहीं ह्यूमन एंसेस्टर्स का तो पार्ट नहीं है, ठीक है, बिकॉज ऑफ दीज फीचर्स ओनली. और अगर आप फेस और जॉ की बात करें तो आपको रामापेथिकस में लार्ज इन्फीरियर टॉरस देखने को मिलते हैं ऑन दी मैंडिबल. अगर आप टॉरस की बात करते हैं तो दीज आर लाइक टॉरस और ये काफ़ी डेवलप्ड थे, लार्ज थे, ठीक है. दूसरा आपकी फेशियल ऑर्गेनाथस देखने को मिलेगा जिसमें आपका मानना है कि बहुत ज़्यादा आपको प्रोट्रूडिंग फेस नहीं होता है जनरली, जो आपको ग्रेट एप्स में देखने को मिलता है, ठीक है. तो ये भी चीज़ अगेन पॉइंट आउट्स टूवर्ड कि ये कहीं ना कहीं ह्यूमन बींग से सिमिलैरिटी रखते हैं. सो ये पॉइंट्स आपको याद रखने बड़े आसान रहेंगे, थोड़े बहुत ह्यूमन से मैच करते हैं बट स्टिल दे आर नॉट दी पार्ट ऑफ ह्यूमन एंसेस्ट्री, ठीक है. नाउ टॉकिंग अबाउट दी फाइलोजेनेटिक पोजिशन ऑफ दी रामापेथिकस. सो आज की डेट में जो फाइलोजेनेटिक पोजिशन है रामापेथिकस का, विच इज दिस वन, ठीक है. और जो 1970s, जो लगभग आप बात करते हैं 1977 के पहले वाला जो फाइलोजेनेटिक पोजिशन था वो कुछ इस तरीके का था, ठीक है. और आज के डेट में आप यहाँ पे देखेंगे जो पहले माना जाता था, मतलब दिस इज नॉट कंसिडर्ड ट्रू आज के डेट में. और अगर आप चाहे तो दोनों को कंपैरेटिव वे में भी दिखा सकते हैं एग्जाम में, दिस इज अप टू यू. बट अगर कुछ ना हो तो आपको ये तो दिखाने ही दिखाने हैं, और अगर आप कंपेयर करना चाहते हो तो दोनों यूज़ कर सकते हैं. आप पहले देखेंगे कि ब्रायोपेथिकस पहले आए थे, इसमें कोई दो राय नहीं. फिर आप देखेंगे जैसे जैसे ये ब्रांच आगे बढ़ती गई कि शिवापेथिकस का ब्रांच कहा जा रहा है कि इनसे आगे ग्रेट एप्स निकल के आए, लेकिन जो रामापेथिकस वाली ब्रांच थी इसमें ऑस्ट्रेलोपेथिकस एंड देन फर्दर ह्यूमन. सो ये कहीं ना कहीं रामापेथिकस को ह्यूमन एंसेस्ट्री के लाइन में लाते हैं. बट 1977 के बाद क्या हुआ, इन चीज़ों को बोला गया नहीं नहीं ऐसा बिल्कुल भी नहीं है. ये जो शिवापेथिकस है और रामापेथिकस है दे आर मोर और लेस सेम. जैसे मैंने आपको शुरू में बताया कि रामापेथिकस इज नाउ कंसीडर्ड द फीमेल काउंटर पार्ट ऑफ द शिवापेथिकस. और ये वाला जो ब्रांच है जहाँ ऑस्ट्रेलोपेथिकस, आपके होमो, ये सारी डिफरेंसिएशन अलग है, तो आपको ये वाला फाइलोजेनेटिक चार्ट ड्रॉ करना है. और अगर आप ह्यूमन एंसेस्ट्री लाइन को देखें तो ये वाले जो है, हमने प्रोकंसल्स से तो देखे लेकिन प्रोकंसल्स से पहले भी बहुत सारे स्पीसीज थे जो आए थे, ऑल दो हमें उनके बारे में उतना डिटेल में जानने की जरूरत नहीं है. लेकिन आप देखेंगे प्रोकंसल्स के बाद आपके ड्रायोपेथिकस, रामापेथिकस, सिवापेथिकस, केनियापेथिकस, ये आए, फिर एक ब्रांच जो एप्स को निकल के चली गई, देन फर्दर ऑस्ट्रेलोपेथिकस, फिर होमो हैबिलिस, जिसके बारे में हमने डिटेल में ऑलरेडी 1.6 के अंदर बहुत सारे पढ़े. हमने इरेक्टस, जावा मैन, पिकिंग मैन, होमो नियंडरथेलेसिस, क्रोमैग्नम, होमो सेपियन, इन सब के बारे में डिटेल में पढ़ा है. So I hope these things are very clear to you now. You know a lot about the Shivalik range and the Shivalik fossil, which is your Ramapithecus. Now it's time to discuss कि अब इसके significances क्या रहे या contribution जो भी आप बोल सकते हैं. तो basically जब आप Ramapithecus की बात करते हैं तो they were from the Miocene epoch, right? और Miocene epoch में थे तो that means they were kind of an ancestor to your Australopithecus. और अगर ऐसी बात है तो इट वॉज अ ह्यूज ह्यूज थिंग फॉर द इंडियन सब कॉन्टिनेंट ओवरऑल. क्योंकि जब आप बात करते हो ऑस्ट्रेलोपिथिकस की तो आपके दिमाग में अफ्रीकन कॉन्टिनेंट आता है,
और अभी हम एशिया के कॉन्टिनेंट की बात कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं वो ऑस्ट्रेलोपिथेकस के भी एंसेस्टर्स रहे थे रामापिथेकस, एंड देयर फॉसिल हैज बीन डिस्कवर्ड इन इंडियन सब कॉन्टिनेंट और पार्ट ऑफ एशिया. सो दैट मीन्स ये पूरा का पूरा एक लाइमलाइट एशिया के ऊपर शिफ्ट हो गया, स्पेशली टू द इंडियन सब कॉन्टिनेंट शिफ्ट हो गया. तो एक मेजर कॉन्ट्रीब्यूशन है, ऑल्दो ये काफ़ी शॉर्ट लिव्ड था क्योंकि अल्टीमेटली द रामापिथेकस आर नॉट द ह्यूमन एंसेस्टर, दे वर द पार्ट ऑफ ग्रेट एप्स, ऐसा कंक्लूड किया गया आफ्टर 1977, जो कि हमने अभी ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है थोड़ी देर पहले. बट ये एक आप कह सकते हो काफ़ी सिग्निफिकेंट कॉन्ट्रीब्यूशन था. और दूसरी बात ये है दैट दीज डिस्कवरी गेव राइज टू लॉट्स ऑफ डिबेट एंड डिस्कशन. सम पीपल वेर इन द फेवर कि येस दे आर दी पार्ट ऑफ द ह्यूमन एंसेस्टर्स, बट सम वेर नॉट वेरी मच लाइक कन्विंस्ड विद इट. And this gave rise to lots of debate and discussions. And in that debate and discussions, we got to know a lot about the human evolution. Because अगर ये debates नहीं होते, discussions नहीं होते, तो लोग अपना जो intellect है उस तरफ लगाते ही नहीं, और human evolution के बारे में और बहुत सारी चीज़ें पता नहीं चलती, मतलब उस time पर पता नहीं चलती. क्या पता बाद में कुछ ऐसे incidences होते जिससे पता चलता, but these are like major things that you should mention. और दूसरा, सम साइंटिस्ट हु हैव द फर्म बिलीव कि रामापिथेकस ह्यूमन एंसेस्ट्री के पार्ट थे, उनमें साइमन पिलग्रिम पैटरसन, आप इनका नाम मेंशन कर सकते हैं. और इनके हिसाब से जो ये स्प्लिट हुआ था, जो कि हमने यहाँ पे आपके इस ग्राफ के अंदर भी देखा, दैट स्प्लिट अराउंड 14 मिलियन ईयर्स अगो, इस स्प्लिट के बाद से आपके जो रामापिथेकस थे, दे काइंड ऑफ एन मार्क्ड द बिगिनिंग ऑफ द होमिनिड लाइन, ऐसा इन साइंटिस्ट का मानना था. और दूसरी चीज़ ये है कि कुछ और साइंटिस्ट थे लाइक स्वॉट एंड जॉर्डन, इनका ये मानना था कि ये जो रामापिथेकस है ये होमिनिड का तो पार्ट है, लेकिन जैसा हमने होमिनिड के डिफरेंशिएशन में भी देखा कि होमिनिड कहने का ये मतलब नहीं है कि वो ह्यूमन एंसेस्ट्री के ही पार्ट हो. होमिनिड कैटेगरी में आप ह्यूमन लाइक जो फीचर्स होते हैं, जिसके अंदर ग्रेट एप्स भी आते हैं, उनको भी आप काउंट करते हो, ठीक है. तो ये क्लैरिफिकेशन आपके सॉर्च एंड जॉर्डन ने दी थी, ठीक है. ये दिस इज जस्ट फॉर योर नॉलेज, बट अगर आपको सिग्निफिकेंसेस के बारे में लिखना है तो आप ये सारी चीज़ें मेंशन कर सकते हैं, ठीक है. दिस इज अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट जहाँ पे हम कॉन्ट्रोवर्सी जो रिलेटेड है आपके रामापिथेकस से, इनको डिस्कस कर लेते हैं. तो बेसिकली जब आप कॉन्ट्रोवर्सी की बात करते हैं, दिस इज कॉन्ट्रोवर्सी इज ऑल अबाउट द क्लासिफिकेशन ऑफ रामापिथेकस. हुआ यूं कि जब आपके जी ई लिविस ने डिस्कवरी करी इस फॉसिल की इन दी शिवालिक हिल्स, तो उन्होंने पाया कि आपके जो शिवापिथेकस है, दीज फॉसिल्स आर डिफरेंट देन दैट. ये शिवापिथेकस से मिलते जुलते नहीं है, और शिवापिथेकस जो है दे आर समवॉट कंसीडर्ड टू बी पार्ट ऑफ द ओरंगोटॉन वाला ग्रुप, ठीक है. ये ओरंगोटॉन के ग्रुप का पार्ट माना जाता था, और रामापिथेकस का जो फॉसिल पाया गया था जी लिवेस के हिसाब से, वो शिवाल आपके शिवापिथेकस से मैच नहीं कर रहा था. सो इट वॉज मैचिंग मोर टू द ह्यूमन बींग. ये कॉन्ट्रोवर्सी का कारण बना आगे चल के, बिकॉज इस टाइम पे अब कन्फ्यूजन ये क्रिएट हो गया कि अगर इनके फीचर्स ह्यूमन से मिलते जुलते हैं, सो दैट मीन्स दे शुड बी पार्ट ऑफ द ह्यूमन एंसेस्ट्री. लेकिन बाद में जो चीज़ें निकल के आईं, और कुछ लोगों ने जो इस पे लाइक डिबेट्स किए, उन्होंने इस चीज़ को रिजेक्ट कर दिया कि आप इसको नहीं कैटेगराइज कर सकते हो एज पार्ट ऑफ द ह्यूमन एंसेस्टर. और 1977 के बाद ये कॉन्ट्रोवर्सी आप कह सकते हो समवॉट रिजॉल्व हुई. राइट, तो हम क्या क्या व्यू पॉइंट्स थे और किन के व्यू पॉइंट्स थे हम वो एक बार देख लेते हैं. तो आपके जो एल्विन साइमंस थे ऑफ द येल यूनिवर्सिटी, ये हम इनकी ही बात कर रहे हैं, दिस साइमन. तो एल्विन साइमन का मानना था कि जो जॉज डिस्कवर किए गए थे और उनमें जो इनको टीथ्स की बनावट दिखी, ये कहीं ना कहीं इनको एप्स और ह्यूमन के ट्रांजिशन पीरियड की बात कहती है. इनके हिसाब से ये जो आपके ह्यूमन बींग है उससे कहीं ना कहीं मैच कर रही है, मे बी नॉट एग्जैक्टली बट काइंड ऑफ एन एवोल्यूशनरी स्टेप यू कैन से. वहीं आपके एलन विल्सन और विंसेंट सैरिच, जो कि USA के साइंटिस्ट थे, इन्होंने ब्लड प्रोटीन जो एप्स थी और जो ह्यूमन बींग्स थी उनको स्टडी किया, और उनको स्टडी करने के बाद ये कंक्लूजन निकाला. यहाँ पे आप माइंड कर ले कि इन्होंने एप्स और ह्यूमन बींग के ब्लड प्रोटीन को स्टडी किया है, इन्होंने जो फॉसिल थी उसको हाथ नहीं लगाया. दे केम आउट विद डिफरेंट कंक्लूजन. इन्होंने जब एप्स और ह्यूमन बींग के ब्लड प्रोटीन को स्टडी किया, तो इन्होंने ये देखा कि जो ह्यूमन डाइवर्जेंस है वो 6 to 8 million ईयर्स अगो हुआ है, जबकि जो आपका रामापिथेकस फॉसिल है ये 12 to 14 million ईयर अगो पुराना है. तो कैन यू सी, ये रामापिथेकस वाला जो फॉसिल है ये आपके 12 to 14 million ईयर अगो पहले आप बात कर रहे हो, और ह्यूमन बींग्स जो हैं
वो वाली जो चीज़ है वो आपकी कहीं ना कहीं यहाँ पे निकल के आ रही है, दैट मीन्स आपके 6 to 8 million ईयर अगो आ रही है. तो ये ट्रांजिशन में इतना ज़्यादा डिफरेंस कैसे हो सकता है, राइट? और ये उन्होंने कैसे पता किया, ये पता किया उन्होंने ब्लड प्रोटीन को स्टडी करके. और अगर ये पता चल गया कि डाइवर्जेंस हो ही नहीं सकता, कि ह्यूमन बींग आए ही यहाँ पे, उसके पहले तो ह्यूमन बींग लाइक कोई एग्जिस्ट ही नहीं करता था, तो हाउ दिस रामापेथिकस कैन बी पार्ट ऑफ द ह्यूमन एंसेस्ट्री, बिकॉज ह्यूमन एंसेस्ट्री तो शुरू ही यहाँ से हो रही है. आई होप द थिंग्स आर क्लियर टू यू. एंड बेस्ड अपॉन दिस दे कंक्लूडेड दैट वी से कि 1977 और उसके बाद कि ये जो रामापेथिकस है बेसिकली दे आर मोर लाइक द शिवापेथिकस. और डेविड पिल्बन में भी अपने कुछ कॉन्ट्रीब्यूशंस किए इन रिजॉल्विंग दिस कॉन्ट्रोवर्सी. इनके हिसाब से ये जो रामापेथिकस के डिस्कवरी हुई थी ऑफ द अपर जॉ, ये आपके वी शेप के थे, ना कि ह्यूमन लाइक पैराबॉलिक शेप. और दूसरे जो हमने अलग अलग फीचर्स देखे ऑफ द इंसीजर एंड एवरीथिंग, दैट कैन बी डिफरेंट फ्रॉम एप्स, बट ऑल टुगेदर आप उसको ह्यूमन की कैटेगराइजेशन में नहीं डाल सकते, ऐसा डेविड पिल्बन का मानना था. बेस्ड अपॉन द शेप ऑफ द टीथ ही कंक्लूडेड. और प्रेजेंट डे पोजिशन अगर आप बात करें, तो प्रेजेंट डे पोजिशन जैसे मैंने आपको पहले भी बताया है कि रामापेथिकस इज नाउ कंसिडर्ड द फीमेल स्पीसीज ऑफ द जेनस शिवापेथिकस विच इज हियर. और नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम शिवापेथिकस और नर्मदा मैन को डिटेल में डिस्कस करेंगे. ओके, आई होप द थिंग्स आर क्लियर टू यू एंड थैंक यू सो मच.